दोस्तों हमारे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने जाने वाले हैं एक बहुत ही जाने माने प्रोडक्ट का, जो आप बहुत अच्छे तरह से जानते हो। वो आपका पॉकेट में भी हो सकता है, तो आप सही समझे हैं। वो है विमल पान मसाला, दाने दाने पे है केसर का दम। तो देखते हैं इसका अंदर क्या है, कैसा है इसका स्वाद और क्या ये करता है अपनी कीमत को जस्टिफाई। तो आगे बढ़ते हैं वीडियो की ओर। तो दोस्तों देख सकते हैं पैकेट बहुत ही रंग बिरंगा है, लाल हरा पीला। और उसका ऊपर लिखा हुआ है केसर युक्त, यानी कि दाने दाने पे है केसर का दम। इसका मतलब आप केसर खरीद के खाने की कोई जरूरत नहीं है। सुबह शाम रात को विमल खाइए और जीवन में सुख शांति गालियाँ और बीमारी लाइए। तो दोस्तों पैकेट के बीच में लिखा है विमल और नीचे लिखा है पान मसाला, तो जो कि पान के साथ कोई नहीं खाता है। दोस्तों इसका ऊपर ग्रीन लोगो है, इसका मतलब वेजिटेरियन या नॉन वेजिटेरियन कोई भी खा सकता है इसे। और इसका पीछे बड़े बड़े इंग्लिश अक्षरों में इसका बायो लिखा है। आप चाहे तो पढ़ भी सकते हैं और अंग्रेजी सीख भी सकते हैं, वो भी 2 दिन में। मेरा मतलब 1 दिन में, यानी 5 मिनट में सीख सकते हैं। और इस पैकेट के साथ और एक पैकेट मिलता है और इसमें वार्निंग का ऊपर एक पिक्चर है, ये किस भोसड़ी वाली की पिक्चर है मुझे नहीं पता, इसके बारे में आपको बाद में पता था। तो अब आपको इसे फाड़ना पड़ेगा। फाड़ने का काम बहुत ही ध्यान से कीजिएगा, चुटियागिरी मत कीजिए। ये जो लाल हरा पीला और ब्लू के बीच में फाड़ना पड़ेगा आपको। चलिए मैं अब दिखाता हूँ। तो चलिए आपको मैं दिखाता हूँ। तो अब मैं आपको ये खा के दिखाता हूँ। ये जो दूसरा पैकेट है, इस पैकेट में डालना पड़ेगा। ये डाल दिया, तो इस तरीके से ये अभी मिलाना पड़ेगा। Years later. ओ दोस्तों हो गया। तो दोस्तों ये मिलाना हो गया। तो अब मैं इसे खा के दिखाता हूँ। इस पैकेट को मुंह के ऊपर ले जाना है, याद रखिएगा 90 डिग्री एंगल में। और एक बात याद रखिएगा, ये अगर आपका हाथ से गिर जाए तो आपका 5 रुपया लॉस हो जाएगा, यानी कि नुकसान हो जाएगा। तो अब इसे मैं खा के दिखाता हूँ। मसाला आपका कहीं पर भी रख सकता है, दाएं बाएं ऊपर नीचे, आपका जैसे मर्जी हो, आपका जैसे पसंद हो। मैं इस साइड रख लिया, आपको साइड रख। दोस्तों इस पैकेट को फेंकिएगा मत। ये उन लोगों को काम आएगा जो क्रिकेट खेलता है। उन लोगों को टॉस करने में मदद आएगा, हिंदी या इंग्लिश। दोस्तों अनबॉक्सिंग और रिव्यू पसंद आया और आगे भी ऐसा वीडियो देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। नीचे लाल बटन है और घंटा है, पिक फेंक के मारो या विमल फेंक के मारो, मुझे नहीं पता, बस सब्सक्राइब होना चाहिए। और लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर दो यार, कर दो।